हेलो गाइस, मैं आपको अपनी कलेक्शन की गाड़ी आपको दिखाता हूँ, पूरी ब्लैक बीस्ट। और एक मेरी कलेक्शन में न्यू कार आई है, टेस्ला साइबर ट्रक। ये सबसे ज़्यादा अच्छी ऑफ रोडिंग है और ये मेरी न्यू कलेक्शन कार है। आपको ये मिलेगी 900 में। मुझे तो ये 900 में ही मिली थी। ये मेरी ब्रांड न्यू कलेक्शन कार टेस्ला साइबर ट्रक है। आपको मैं दिखाया होगा कि मेरे पास सारी ब्लैक बीस्ट्स है, सारी ब्लैक कार्स, जो सबसे रेयर भी है। और इसके साथ आया है, गेस कर सकते हो आप? 1 2 3, यस, ATV बाइक। वो भी, ये भी ब्लैक है। एंड ये आपको दिखेगा, ये ऊपर फिस्ट इसके आपको ये हैंडल दिया होगा। आप इस ATV बाइक को ऐसे लगा सकते हो। क्या देख लो गाइस, ये फिट हो गई है। ये आपको लग रहा होगा कि ये पीछे बड़ा सा इंजन है और ये गाड़ी इतनी बड़ी है कि आपके रियल हो जाएगी तो आपके सिर घूम जाएगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा खतरनाक है। आपको पता होगा, अभी आपको टॉय में दिख रही है और जब आपको बड़े में लेनी होगी, लैक्स से होगा नंबर, लैक्स। ठीक है, मुझे पता नहीं 1,35,000 ये एक्सेट्रा, मुझे नहीं पता है गाइस, पर ये लैक्स से ही स्टार्ट होना है, क्योंकि वजह घोष जैसी है पर वजह खतरनाक है। मैं ये तो मान लिया है कि ये सबसे ज्यादा खतरनाक है और ये सबसे ज्यादा अच्छी ऑफ रोडर है। तो आपको ये लेनी है तो अभी डिस्क्रिप्शन में लिखो आई वॉन्ट दिस कार एंड लाइक एंड सब्सक्राइब, साथ में ना भूलना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। हा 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 हा।